हेलो एवरीवन, नमस्कार। मेरा नाम है शर्विल। आप देख रहे हैं टेक और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ लैपटॉप पोर्टेबल माइक और स्पीकर है और काफ़ी सारे मल्टीमीडिया फंक्शंस है इस प्रोडक्ट के अंदर। तो इसी का मैं अनबॉक्सिंग और इसी की रिव्यू मैं लेके आया हूँ। शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों को, मेरे सारे दोस्तों, मेरे फैमिली मेम्बर्स, जितने भी लोग मुझे सपोर्ट करते हैं उन सभी को और पूरे इंडिया को मेरी तरफ से हैप्पी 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 दिवाली और हैप्पी न्यू ईयर मैं विश करना चाहूँगा। और मैं विश करता हूँ आप सभी का जो आगे का साल है वो एकदम खुशी भरा रहे, सक्सेस भरा रहे और इसी तरह आप भी मुझे सपोर्ट करते रहें ताकि मैं इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँ और इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियोस आपको बना के देता रहूँ। और हाँ, अगर आपने इस वीडियो को अभी लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अभी लाइक से प्यार बढ़ता है, इसी तरह से हम अपनी जो चैनल को है वो ग्रो भी कर पाएंगे। तो लाइक करना ना भूलें और हाँ, सब्सक्राइब भी कर दीजिए। जो छोटा सा लाल बटन है उसे दबा दीजिए और दबाने के बाद जो छोटा सा बेल आइकन उसे भी दबा देना। इससे होगा ये कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूंगा आपको इसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी और आपकी कोई वीडियो मिस नहीं होगी। तो लेट्स स्टार्ट। तो चलिए दोस्तों, ये है लैपलोमा रेट्रो पोर्टेबल माइक एंड स्पीकर का जो है वो बॉक्स है। बॉक्स ऑलरेडी मैं खोल के देख चुका हूँ जब मुझे पैकेज आया था अमेज़ॉन से। आपको भी मैं सजेस्ट करूँगा कि यही कीजिए। ये कुछ उसके फीचर्स है, कुछ फीचर्स काफ़ी अच्छे हैं, यानी कि छोटे से डिब्बे में काफ़ी अच्छे सारे फीचर्स आपको दिए गए हैं। FM माइक्रो SD कार्ड सपोर्ट है, USB सपोर्ट है, आप ऑक्स केबल कर सकते हैं, आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप चाहे तो अगर आप कराओके बजा के उसमें गाना जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं डायरेक्टली अपने SD कार्ड में। और ये उसकी प्रिंटिंग और उसका जो फ्रंट फेसिंग जो बॉक्स है वो है। चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं हमें अंदर क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले जो ये वो हमें डिवाइस मिल चुका है। डिवाइस काफ़ी अच्छा लग रहा है, थोड़ा स्लिपरी है क्योंकि काफ़ी कर्वी एजेस है। हाथ में काफ़ी फील अच्छी दे रहा है, लेकिन आई गेस अगर गिर गया तो मे बी टूट भी सकता है। ये उसका ऊपर के जो दो इनपुट है, माइक और ऑक्स, और दोनों ही लेबल्ड है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है उसके अंदर। ये उसका पैक है और इसे हम साइड पे रखते हैं। और चीज़ें क्या मिलते हैं, ये एक स्ट्रैप मिलता है जिसे हम जो स्पीकर का बॉक्स है उसे लटका सकते हैं। एक ऑक्स केबल है और इसमें जो है वो मिनी USB चार्जिंग केबल है। जी हाँ, मिनी USB है, माइक्रो USB नहीं है। और आप इसे कोई भी अपने फ़ोन के चार्जर में अटैच कर सकते हैं। और ये हमारी मेन चीज़ जो है माइक। सबसे पहले देखते हैं इसका जो वायर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पर आई गेस इससे और अच्छी हो सकती थी। जिस हिसाब से इसकी प्राइस है उस हिसाब से थोड़ी वायर और अच्छी हो सकती थी। इसका जो हेयर बैंड है, यानी कि अगर माइक आप सर पे पहनते हैं तो ये काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे। माइक की क्वालिटी भी हम बाद में फिर से चेक करेंगे। चलिए ये सब साइड पे हटा देते हैं। ये उसका यूज़र मैनुअल है, तो ज़्यादा करके तो पढ़ते नहीं है, इतना हार्ड एंड फास्ट नहीं है, ईजी है। यूज़र इंटरफेस भी एकदम ईजी है, सिंपल सा हमें इनपुट दिया गया है। और ये है हमारा जो स्पीकर है। चलिए इसे ऑन करके देखते हैं, लेकिन उसके पहले जो हुक दिया गया है हमें, ताकि हम अपने बेल्ट के ऊपर इसे होल्ड कर सकें और अपना माइक जो है वो हम यूज़ कर सकें। ये मैंने जो है उसे टर्न किया, उसे ऑन किया। ये देखिए उसका FM के लिए एंटीना पे बिल्ट इन है, यानी कि जो सिग्नल्स होगा FM का वो काफ़ी अच्छी क्लियर होगी। और मैंने ट्रस्ट मी गाइस, मैंने इसे बजा के देखा है और साउंड काफ़ी अच्छी क्लियर आ रही है और काफ़ी लाउड होती है और काफ़ी अच्छा पैकेज दिया गया है। मैंने बस इसे म्यूट इसलिए किया है कि मैं नहीं चाहता इस पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए। इन केस अगर FM बजाते बजाते कोई सॉन्ग प्ले हो गया और किसी ने मेरे पे कॉपीराइट स्ट्राइक मार दी। चलिए इस जो मिनी USB केबल है इसे हम अटैच करके देखते हैं और देखते हैं चार्जिंग कितना होता है। वैसे अगर मैं बताऊं तो इसकी जो बैटरी है वो है 1800 mAh की बैटरी है। इसका जो म्यूज़िक प्लेबैक है वो 6 से 10 घंटे का इन्होंने क्लेम किया है। और जो माइक्रोफोन मोड, अगर हम माइक और स्पीकर जो है अगर हम यूज़ करते हैं तो 12 से 18 घंटे का जो है वो हमें बैकअप दिया गया है। और आप अपने फ़ोन के चार्जर में इसे ईजीली अटैच कर सकते हो और चार्जिंग कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो ये जो ऑडियो आ रही है, ये जो आ रही है वो स्पीकर से आ रही है। 1 मिनट में आपको बता देता हूँ, 1 सेकेंड। तो ये स्पीकर से आ रही है। इससे डिस्टेंस मेंटेन करना थोड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम इसे थोड़ा नज़दीक लाएंगे अगर माइक से तो काफ़ी सीटी जैसी आवाज़ आती है, जैसे आपको थोड़ी थोड़ी अभी सुनाई दे रही है। तो काफ़ी अच्छा आउटपुट दे रही है ये। और हमने अगर FM चला के देखा था, FM में भी काफ़ी अच्छी जो म्यूज़िक जो है वो बज रही थी, ऑडियो आउटपुट भी काफ़ी अच्छा था। तो दोस्तों जो
ये जो स्पीकर है बजट रेंज के अंदर बजट स्पीकर और माइक है एग्जैक्टली कहूँ तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी रेटिंग इसको मिली गई है और इसका साउंड क्वालिटी भी अगर हमने चेक किया तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ज़ोरों से बजता है और इसका आउटपुट भी काफ़ी अच्छा है। तो इस प्रोडक्ट का अगर आप बाय करना चाहते हैं तो इसका जो बेस्ट बाय लिंक जो है मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और इसी रेंज के अंदर काफ़ी सारे और भी स्पीकर्स हैं, अगर आपका बजट ज़्यादा है लेना चाहते हैं तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हो। सभी की लिंक्स भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक दीजिए, अपने दोस्तों अपनी फैमिली के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, सब्सक्राइब किए बिना जाना नहीं। तो मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।